How to fix Samsung M21 नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपके नोटिफिकेशन साउंड यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, नोटिफिकेशन साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा। मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन शो करके बताने वाला हूँ। साथ ही साथ सेटिंग आपको बताऊंगा जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है। ठीक है, तो अपना सेटिंग यहाँ पे ओपन कीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पे जाके आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन साउंड सेट करना है। साउंड ऐसा सेलेक्ट कीजिएगा जो कि लाउड नॉइस करता हो। ठीक है, लाउडर यहाँ पे दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन है वो बचना चाहिए। उसके बाद जाइए दोस्तों अपने वॉल्यूम्स पर। ठीक है, यहाँ पे वॉल्यूम्स, तो यहाँ पे जाके दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन का टोन है उसको आप स्विच कीजिए। ठीक है, यहाँ पर आपको इंक्रीज़ कर देना है। इसको इंक्रीज़ करते ही आपका नोटिफिकेशन साउंड आप तक पहुँच जाएगा और नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो स्क्रॉल डाउन करें, जनरल मैनेजमेंट पर जाते हुए आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर अपना सेटिंग को। ठीक है, रीसेट सेटिंग। रीसेट पर जाने के बाद दोस्तों आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट, ओके, यहाँ पे दोस्तों आप सिंपली सेलेक्ट कीजिएगा रीसेट सेटिंग। ठीक है, रीसेट सेटिंग पर आपको जाना है और उसके बाद रीसेट सेटिंग सेलेक्ट करना है। मोबाइल पैटर्न आपको ड्रॉ कर देना है एंड देन आपका जो मोबाइल है, ठीक है, उसका सेटिंग कम्प्लीटली रीसेट हो जाएगा। बस आपको रीसेट पर क्लिक करना है, मोबाइल पासवर्ड भर देना है। ठीक है, तो आपको मोबाइल के सेटिंग रीसेट करना होगा। उसके बाद दोस्तों अगर कोई एप्लीकेशन, मान लीजिए व्हाट्सएप पर आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो उस ऐप को सर्च करके निकाल लेना है और ओपन करना है एंड देन आपको जाना है नोटिफिकेशंस पर। सारे सेटिंग्स अलाउ होना चाहिए। ठीक है, कॉन्वर्सेशन ग्रुपिंग एंड शो नोटिफिकेशन। ठीक है, शो नोटिफिकेशन और उसके बाद ग्रुप नोटिफिकेशन, सब कुछ दोस्तों आपका मैसेज नोटिफिकेशन वो इनेबल होना चाहिए। तो आप दोस्तों अगर उनके नेम पर क्लिक करते तो आपको और भी साउंड मिलेगा। तो इसका अलर्ट ऑन होना चाहिए, शो एज पॉपअप साउंड। ठीक है, उसके बाद वाइब्रेट, एब आइकॉन बेज, तो आप ये सब सेलेक्ट कर लीजिएगा और साथ ही साथ अपना जो यहाँ पे साउंड सेटिंग है वो भी ऑन कर लीजिएगा। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाके नोटिफिकेशन साउंड को भी आप सेट कर लीजिए, वॉल्यूम को भी सेट कर लीजिए और आपका नोटिफिकेशन साउंड बच जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर नहीं है, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हुए यूज़ कीजिएगा, आपको कोई भी दिक्कतें, कोई भी इशू नहीं होगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।